अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद है बैरियर टाउन कराची की बहुत ही बेहतरीन और प्राइम लोकेशन के ऊपर प्रीसेंट 6 के अंदर, जहां पे हम अपने एक और क्लाइंट का जो है वो घर बना रहे हैं। अगर हम इस प्लॉट के साइज़ की बात करें तो ये साइज़ जो है वो 420 गज के ऊपर मुश्तमिल है। अगर हम इसके डिज़ाइन की बात करें तो वो भी अल्हम्दुलिल्लाह सिराज कंस्ट्रक्शन की टीम ने ही इसको सर अंजाम दिया है। अगर आपका भी कोई बैरियर टाउन कराची के अंदर प्लॉट पड़ा है या कोई प्लॉट लेकर उसके ऊपर आप कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं और आप इंतखाब कर रहे हैं एक ऐसी कंपनी का जो कि प्रोफेशनल कंपनी हो, जिसके इन ऑफिस आपको मिले सारी टीम, तो आज ही रब्ता करें सिराज कंस्ट्रक्शन की टीम के साथ और अपने ख्वाबों का घर बनवाएं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।